हेलो, नमस्ते, आदाब। कैसे हो आप सब? कोरोना ने ना सबको परेशान कर रखा है। सी इवन आई एम सिटिंग एट होम। हमारी सारी फिल्म इंडस्ट्री बंद है, कहीं पे आप ऑडिशंस के लिए नहीं जा सकते, कुछ शूट्स नहीं हो रहे, सारे प्रोडक्शंस कैंसिल है। सो इन बिटवीन जब सबको वायरल का डर है ना, तो आई वांट टू गिव यू अ रेसिपी, क्विक रेसिपी, जिसमें हम सीखेंगे एंटी वायरल चाय बनाना, एंटी वायरल टी। आई एम नॉट सेइंग कि ये कोरोना से लड़ने के लिए आपको मतलब ये वैक्सीन का काम करेगी, नो। पर डेफिनेटली आपकी इम्यून सिस्टम को इतना स्ट्रांग करेगी कि आपको कोई वायरल या हुआ नॉर्मल सर्दी जुकाम खांसी या फिर किसी तरह का इन्फेक्शन ना हो, सो दैट आप सेफ रहे। अगर आपकी इम्यूनिटी अच्छी है तो आपको रिस्क कम रहता है इन चीज़ों से कि आपको कोई भी बाहर की कोई भी आउटर वायरस वायरल या एनी काइंड ऑफ फ्लू आपको इन्फेक्ट कर पाता है। सो मैं दिखाऊंगा इसके बाद कि मैंने चाय कैसे बनाई है। एंड अभी तो मेरे हाथ में वो चाय है। सो लेट्स सी द रेसिपी एंड मुझे बताना कैसा लगे। शेयर करो अपने घर में, अगर यू आर अ हाउस वाइफ, यू आर अ फैमिली मेम्बर जो घर में कुकिंग करता है, इवन इफ यू आर जस्ट यू आर समवन जो चाय अपने लिए बना सकता है। सो अपने लिए भी बनाओ और अपने पेरेंट्स के लिए, बच्चों के लिए, सबके लिए। बिकॉज अगर दिन में आप 2 बार यूज़ करते हो, इट विल बी गुड फॉर यू। इट विल हेल्प यू टू रिकवर फास्टर देन एनीथिंग एल्स। बिकॉज इसमें जिंजर, तुलसी एंड गार्लिक, ये जो जितनी भी चीज़ें हैं ना, it will help you to boost your immune. So let's go for the tea. So start करते अपनी चाय। मेरे पास क्या क्या है, मेरे पास है 3 पीस लहसुन के, गार्लिक, थोड़ा सा चॉप्ड अदरक, जिंजर, और ये है तुलसी, होली बेसिल्स, यू कैन सी। तुलसी आप बाहर से, मतलब अब मैं भी यहाँ पे, मतलब मेरे पास तो तुलसी का पेड़ नहीं था, सो आप बाहर से जाके ना, अभी जो छोटे छोटे प्लांट्स होते हैं ना नर्सरी वाले, वहाँ से प्लांट खरीद सकते हैं। सो दैट अगर आप यूज़ करेंगे अगर ना इसको, तो ये बहुत अच्छा होता है। ये आपका इम्यून सिस्टम और बाकी चीज़ों को बहुत अच्छे से बैलेंस रखता है। और मेरे पास है इतना सा पानी, ऑलमोस्ट 1 गिलास। आप इसको कम या ज़्यादा यूज़ कर सकते हो जितना आप चाहो। सिंपल सी बात है, करना क्या है हमको इसको लेके पहले गर्म करना है। सो ये डाला मैंने पानी, ये डाला पानी, पानी के साथ डालना है आपको ये चॉप किया हुआ अदरक। आप इसको चाहो तो मतलब नॉर्मली लोग क्रश करके डालते हैं, क्रश कर भी सकते हो आप। सी मेरे पास जितना भी दिख रहा है ना, लुक एट माय किचन, एवरीथिंग इज लाइक जो भी, क्योंकि आप देखो सी यहाँ यू कैन सी कि आई हैव ये कटा हुआ कैरेट है जो मैंने अभी मॉर्निंग में यूज किया था ब्रेकफास्ट में, और लेमन। ये सब का सब जितना भी है ना, ये आपकी इम्यूनिटी को ही बूस्ट करेगा। इसमें मैंने डाल दिए ये तुलसी के पत्ते, और थोड़ा सा इसको चॉप कर लेते हैं। मैं एक हाथ से फूल पकड़ा हुआ है, इसलिए मैं अकेले एक हाथ से कर रहा हूँ। चॉप करके क्या होगा ना, उसका रस मिल जाएगा उसके अंदर अच्छे से। इसको भी डाला इस पानी के अंदर। थोड़ा सा पीने में शायद आपको लगे कि मतलब क्या ये ऑकवर्ड सी चीज है, मतलब मजा नहीं आ रहा है ना, पर सीरियसली ट्रस्ट मी, आपको किसी भी तरह का कोई भी ना वायरल नहीं होगा। आपका इम्यून सिस्टम इतना अच्छा रहेगा ना कि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और याद है आपको, अगर शायद आपको याद हो, बचपन में जब हम बीमार होते थे ना, तो हमारे घर में हमारी मॉम या ग्रैंड मॉम, जो भी मतलब कोई बड़ा होता था ना, वो हम कैसे बना के देता था, और ये हमारे लिए बहुत फायदेमंद होता था। तब हमें समझता नहीं था। सी अभी ना, मैं आई नॉट टॉक अबाउट दिस ब्रांड, बट ऐसी में तो जस्ट फॉर फ्लेवर मेरे पास एक ग्रीन टी की मतलब लीव फॉर्म में चाय पड़ी है, जो मैं इसके अंदर थोड़ी सी टी यूज़ करूँगा जस्ट फॉर द फ्लेवर। तो ये ऑर्गेनिक इंडिया की मैं यूज़ कर रहा हूँ, आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हो। लुक एट द बॉक्स, आई एम यूजिंग दिस वन। करना क्या है, सिर्फ उसको बॉईल करना है और छानना है और पी लेना है। अभी प्रॉब्लम इसी बात की है कि हम बाहर से खाते हैं, और बाहर से खाई हुई चीज़ों में ना बहुत सारे इश्यूज होते हैं। अगर आप बाहर से नहीं खाओगे ना, होममेड फूड जो भी होता है ना, आपके लिए हमेशा, एटलीस्ट मैं ये नहीं बोलूँगा कि आप फिटनेस कॉन्शियस वाले जो डाइट्स करते हो वो फैट कैलोरीज एंड माइक्रोस, बट स्टिल होममेड फूड हमेशा सेफ होता है। अगर आप होममेड फूड कुछ भी यूज़ करो ना, इट्स गुड।
ये हो गया बॉयल। और हम इसको अब छान लेंगे। So that's the time to drink my favorite antibiotic tea. वीडियो बहुत लंबी बन जाएगी इसलिए मैं थोड़ा जल्दी जल्दी कर रहा हूँ इसको। यस, दैट्स इट। अब अगर आपको चाहिए थोड़ा सा टेस्ट के लिए सो हनी ऐड कर लेते हैं। बहुत थोड़ा सा, और ऐसे मिक्स कर लिया। दैट्स इट। चलो पीते हैं।